अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आसिम पठान आपका वेलकम करता हूं अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस चैनल में। दोस्तों, आज हम एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं आप लोगों के लिए। काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे थे कि भाई चींटियाँ आ रही हैं उनकी केजेस और कॉलोनी में। कोई बोलता है कि बड़े वाले चींटे आ रहे हैं, तो किसी किसी के यहाँ लाल वाली चींटियाँ आना स्टार्ट हो गई हैं। दोस्तों, इन सब के आने की वजह यह है कि बरसात करीब है, और जब बरसात आती है तो इस तरीके के जो इंसेक्ट हैं, कीड़े मकोड़े हैं, इनका केजेस और कॉलोनी में आना जाना स्टार्ट हो जाता है। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे और बताएंगे कि इसको किस तरीके से आप चींटी और कॉकरोच को कैसे रोक सकते हैं अपनी कॉलोनी में आने से। और दूसरी बात कि वो आपके बर्ड्स के लिए कहाँ तक सेफ़ है, कहाँ तक सेफ़ नहीं। तो इसके ऊपर आज हम बात करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो देखिएगा। कोई छोटी सी वीडियो बनाई है तो इंशाल्लाह आपको एक एक बात समझ आएगी। दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि जो चींटियाँ होती हैं वो आपके बजीज के लिए या कॉकटेल या फिंचेस, जो भी आपने अपने आप परिंदे रखे हुए हैं, जो भी बर्ड्स रखे हुए हैं, वो उनके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं। सबसे पहला अटैक जो करती हैं वो इनके चिक्स पर अटैक करती हैं। मैंने खुद अपने यहाँ देख चुका हूँ, जब मैं ये सब चीज़ें इस्तेमाल नहीं करता था। जो इनके ब्रीडिंग बॉक्स थे और मटकियाँ थी, उसके अंदर मैंने ज़िंदा बच्चों पर हमला करते हुए देखा है चींटियों को। जब वो हमला करने पर आती हैं, वो तो एक बॉक्स छोड़िए, वो जितने भी लाइन से बॉक्स और मटकियाँ हैं सब पर हमला करना स्टार्ट कर देती हैं। और दोस्तों, उस हमला होने की वजह से जो भी बच्चे हैं वो मरना स्टार्ट हो जाते हैं। और एक बार जब चींटियाँ बच्चों को खाना स्टार्ट करती हैं तो कहने को उनके मुंह पर खून लग जाता है। जो एक मिसाल दी जाती है कि मुंह पर खून लग जाता है, फिर उनको उसमें टेस्ट आने लगता है उनके खून में, और जितने भी चिक्स वगैरह होते हैं, एग वगैरह होते हैं, वो सबको ख़राब कर देती हैं, मार देती हैं। यहाँ तक कि बड़े परिंदों को भी मारना स्टार्ट कर देती हैं कभी कभी। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए मैं आपको 2-3 चीज़ें बताऊंगा, जो आपके यहाँ अवेलेबल हो, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देखिए। दोस्तों, मैं स्टार्ट करता हूँ आपके सामने क्या क्या चीज़ें हैं, उसका फ़ोटो के साथ मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूंगा लक्ष्मण रेखा की। लक्ष्मण रेखा जो होती है चौक की शक्ल में आती है। आपने बचपन में देखा होगा, जब आप स्कूल में पढ़ते थे तो ब्लैक बोर्ड पर जो इस्तेमाल होती थी चौक, उसी तरीके की चौक आती है वो। खैर, आजकल तो स्कूल्स वगैरह में चौक का इस्तेमाल नहीं है, आजकल तो मार्कर से पढ़ाई होती है और ब्लैक बोर्ड की जगह वाइट बोर्ड का इस्तेमाल होता है। तो पहले आपने कुछ चौक देखी होगी, तो इस तरीके की चौक आती है वो लक्ष्मण रेखा के नाम से। इंडिया में तो हर जगह अवेलेबल है वो चौक, और जो बाकी देश हैं, बाकी जगह है, उसकी मुझे नहीं पता कि वो अवेलेबल है या नहीं है। लेकिन बाकी देशों में जहाँ भी मेरी वीडियो ये देखी जा रही है, मैं उन लोगों से कहना चाहूँगा कि वहाँ पर एक मॉर्टिन नाम से कूपेक्स पाउडर मिलता है। कूपेक्स पाउडर हर जगह मिल जाता है, इंडिया में भी अवेलेबल है, बाहर भी। इंडिया वालों के लिए मैं ये रिकमेंड करूँगा कि वो सिर्फ लक्ष्मण रेखा का इस्तेमाल करें। लक्ष्मण रेखा एक तो बहुत ज़्यादा सस्ती है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो मैं आपको लक्ष्मण रेखा का सबसे पहले पिक दिखाता हूँ कि वो कैसी होगी दिखने में और कहाँ मिलेगी। दोस्तों, ये है लक्ष्मण रेखा, जो कि इंडिया में कहीं पर भी अवेलेबल है, कहीं भी मिल जाएगा आपको ये। और अंदर इस तरीके की चौक निकलेगी। इस चौक से आपको एक लाइन बनानी है, लाइन खींचनी है। जहाँ जहाँ आप ये लाइन खींचेंगे, वहाँ से कोई भी चींटी या कॉकरोच या कोई भी कीड़ा वहाँ से क्रॉस नहीं कर सकता, यानी कि वो आपके केज में नहीं जा सकता। तो आप इस तरीके से लाइन क्रॉस कर सकते हैं इससे। और ये याद रखें कि लाइन वहाँ बनानी है जहाँ पर बर्ड्स का मुंह ना पहुँचे। बर्ड्स अगर इसको चाटेगा तो बर्ड्स मर जाएगा, क्योंकि इसमें एक तरीके से पॉइजन होता है। इसको दूर रखना है, लेकिन केज के बाहर से आप लाइन खींच सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और जो इनकी मटकियाँ या बॉक्स है, उसके ऊपर भी आप लाइन बना सकते हैं, लेकिन ये याद रहे कि इनका मुँह नहीं पहुँचना चाहिए। जहाँ भी आप इसकी लाइन बनाएंगे, उस लाइन पर इनका मुँह नहीं पहुँचना चाहिए। और इस तरीके से आप इनकी लाइन वगैरह बना सकते हैं। इससे आप चींटियों से बचा सकते हैं अपने बर्ड्स को। मैं भी यही इस्तेमाल करता हूँ हमेशा। जब से मेरे यहाँ अटैक हुआ था चींटियों का, तब से मैंने इसको इस्तेमाल करना शुरू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह किसी तरीके की कोई चींटी अंदर नहीं पहुँच पाती है। और इसके अलावा दोस्तों, अब बात करते हैं कूपेक्स पाउडर की। ये कूपेक्स पाउडर सब जगह अवेलेबल है, इंडिया में भी अवेलेबल है, पाकिस्तान में भी अवेलेबल है, और श्रीलंका और नेपाल में भी, जहाँ जहाँ हमारी वीडियो देखी जाती है वहाँ ये अवेलेबल है। आराम से मिल जाएगा आपको कूपेक्स पाउडर किसी भी मेडिकल शॉप पर या फिर किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पर आपको ये मिल जाएगा। और दोस्तों, इसको इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि जो भी आपका केज या कॉलोनी है, उसके बाहर आप इसको छिड़क सकते हैं दूर दूर से, ठीक है। इसकी भी तरीके से लाइन टाइप की बननी चाहिए कि वहाँ तक चींटी क्रॉस न कर पाए, तो इससे भी चींटी क्रॉस नहीं करती है। लेकिन ये थोड़ा सा मुश्किल होता है इस तरीके से इससे लाइन बनाना,
मेरी नज़र में लक्ष्मण रेखा ज़्यादा बेस्ट है, इसको मैं सेकंड चॉइस पर मानता हूँ। इससे आप ये कर सकते हैं जो कॉलोनी के किनारे हैं, कोने हैं, जहाँ तक बर्ड्स सही से मुंह ना पहुँचा पाए वहाँ पर भी आप इसको डाल सकते हैं, दीवार पे डाल सकते हैं इससे, ठीक है। और जब भी आप नया ब्रीडिंग बॉक्स डालें तो उसमें हल्का सा इसमें छिड़क सकते हैं, बहुत मामूली सा, ज़्यादा नहीं छिड़कना है, बहुत मामूली छिड़कना है, थोड़ा थोड़ा छिड़कना है। तो इस तरीके से आप अपने बर्ड्स को बचा सकते हैं। तो ये सेकंड चॉइस पर मैं मानता हूँ कूपेक्स पाउडर को। फर्स्ट पर लक्ष्मण रेखा मानता हूँ, जो कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट है और चीपेस्ट ऑफ द चीपेस्ट है, बहुत सस्ती है और बहुत बढ़िया काम करती है। तो दोनों में से जो आपको मिल जाए पहले आप वो इस्तेमाल कर लें, वरना फिर सेकंड चॉइस पर तो कूपेक्स पाउडर है ही, जब कहीं ना मिले लक्ष्मण रेखा आपको। तो दोस्तों ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी आपको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताइएगा। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और ना अच्छी लगी हो तो भी लाइक कर दिएगा। और दोस्तों चलते हैं आगे, वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। और आखिर में ये ज़रूर कहूँगा दोस्तों, मेरी वीडियो शेयर कर दिया करें। आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, मुझे पता लग जाता है, आप लोग बिल्कुल शेयर नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ आप शेयर कर दिया करें अपने दोस्तों तक, ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिले और मेरा भी थोड़ा चैनल आगे के लिए प्रमोट हो और मेरी भी हौसला अफजाई हो। ठीक है दोस्तों, चलते हैं, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।